हुलू हुलू गाइज हुलू। लेट्स गो टू द हॉट ड्रॉप। और यहाँ पे जॉर्जो पोल में दो टीमें। जी हाँ, तो भिगोड़ा ओपी जो कि बहुत ही अच्छा खेला था कल, और आज ये आ गया 1v2 करने का चांस मिल सकता है इसको। तो देखते हैं, जंपिंग जपाक तो सही टाइम पे है। और एक टीम जो यहाँ पे आ रही थी जो कि निकल चुकी है। इट्स कॉल्ड दहशत। फिलहाल नोबो और जर्जो सिटी फिलहाल भिगोड़ा ओपी के नाम। और जहाँ तक दिखा दे आपको कि कुछ ज़्यादा ही भीड़ भड़ाका दिख रहा है रोजॉक में, तो आई थिंक रोजॉक इज़ हॉट ड्रॉप। और यहाँ पे फ़िलहाल दो टीमें आई हैं फुल मेंबर्स के साथ। तो देखते हैं क्या गन फाइट देखने को मिलता है या नहीं। फ़िलहाल तो अभी दोनों ही टीम के पास बहुत ही दूरियां है, और एक टीम तो अभी आसमान की ऊंचाइयों से लैंड करते हुए नीचे आ रहा है। पता नहीं ये कौन सा नशा करते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लग सकता है इन लोगों के फाइट में, बट देर है अंधेर नहीं। तो चलिए नेक्स्ट फाइट की तरफ हम रुख करते हैं। और कहाँ पे, ओहो हो, तो यहाँ पे प्रिजन बोलती पब्लिक, यहाँ पे दो टीमें आ चुकी हैं, कैंडी बॉय आयंटियनुस और दबंग। ओहो हो, तो क्या यहाँ पे कुछ गड़बड़ हो देखने को मिलेगा। ओह, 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 चलिए चलते। तो यहाँ पे 143 मौत के द्वारा दो बंदे नॉक किए जा चुके हैं, आई एंटी अनुज और श्रीकांत, जो कि दोनों ही फिनिश किए जाएंगे। बहुत हर्ड का जलवा आप देख रहे थे। तो चलिए देखें 143। और यहाँ पे मोगैम्बो के द्वारा 143 फिनिश होते हुए। और फिलहाल 143 का टीम ख़त्म होती है, और कैंडी बॉय और मोगैम्बो बचे हैं। अनुज और श्रीकांत चपेट में आ चुके थे टॉमी गन के। तो 143 अच्छा खेले। चलिए नेक्स्ट फाइट हम आपको ले चलते हैं, जो कि यसनाया में दो टीमें आई है, और फिलहाल डिस्टेंस के साथ अपने लूटपाट तैयार कर रही है। अच्छा जी, आई एम कमिंग बिरू। तो यहाँ पे देखें तो फिलहाल तीन टीमें आ चुकी है, तीन टीमें नहीं चार टीमें हैं जो कि मिल्टा में हैं। ओहो, द बाबा। ओ भाई भाई भाई, लड़चोप ने द बाबा को पेल दिया बहुत। क्या ये क्या गुंडा बनेगा बाबा, क्या गुंडा बनेगा। लड़चोप में मार के चला गया। और यहाँ से एक टीम निकल चुकी है सीपीआर ओपी की टीम, क्योंकि बहुत ज़्यादा भीड़ भड़ाका था। तो लास्ट का फाइट देखने अक्सर देखने को मिलता है सीपीआर की टीम के द्वारा। ओहो हो, ओहो, लड़चोप बोलती पब्लिक, किंग रोहित हु इज़ यूजिंग जूजी। तो जी हाँ, तो यहाँ पे यूजी का डॉगी आरपीएम के द्वारा फायर किया जा रहा था। तो फिलहाल इनके पास अभी भी तीन टीमें हैं मिल्टा में। तो क्या कुछ देखने को मिलेगा। और यसनाया की बात करें तो वहाँ पे भी क्लोजिंग हो चुका, और दो ये सीपीआर की टीम यहाँ पे आ चुकी है, जो कि एक जगह से निकली थी और दूसरे जगह में भी फंस सकती है। सीपीआर के दो ही मेंबर हैं इसमें, दो टीमें आई हुई है। ओ, तो डेबिल कहीं पे एच शुभम को नॉक किया। तो चलिए डेबिल के पास चलते हैं। वो हिंदी वाला डेबिल है, इंग्लिश वाला नहीं है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो वेयर आर यू, एच एच शुभम। तो एच एच शुभम फिलहाल नॉक है। और यहाँ पे ग्राउंड में देखें तो एच एच मैडली डेबिल को फिनिश किए। अच्छा जी, बहुत हार्ड, बहुत ही अच्छा कवर जाते हुए एच एच मैडली के द्वारा। ओहो हो, ग्लिच राज ने आईएनटी हीरो को नॉक फिनिश डन डनाडन कर दिया। और फिलहाल डेविल अभी भी नॉक है, और ये घसीट रहे हैं, रिवाइव का भीख मांग रहे हैं। तो ये फाइट 3 वर्सेस 3 का हो चुका है। और यहाँ पे नेट आते हुए, ओहो हो, प्रोफेसर को बहुत सारा डैमेज पड़ा इस नेट के द्वारा। तोड़ा गोलियां। तो एच एच शुभम लूसीफर, ओहो, दरोगा कहीं पे नॉक है। तो चलिए दरोगा के पास चलते हैं। कहाँ बीरू, कहाँ उलझ चुके हो। ले, ओहो हो, तो बहुत ही लंबी चौड़ी फाइट चलती है यहाँ पे। और यहाँ पे फिलहाल
3 टीमें हैं। तो टीम नंबर 20 के आरपीएम यहाँ पे अकेले 1 वर्सेस 3 का प्लान में है, तो देखते हैं क्या होता है। तो फिलहाल लड़चोप ने आरपीएम को फिनिश किया। तो चलिए वंस अगेन आई एम गोइंग टू द स्कूल अपार्टमेंट बिकॉज देयर वाज अ वेरी हाई फाइटिंग। तो वेयर इज़ माय स्कूल। और जहाँ तक आपको बताते पोचिंकी में भी भीड़ भड़ाका थोड़ा देखने को मिल सकता है। सीपीआर पीके कहीं पे उलझ चुके हैं, तो देखते हैं एसएस मैडली सीपीआर पीके। डेविल बोलती पब्लिक। और फिलहाल टीम नंबर 10 से एचएस लूसीफर जो कि यहाँ पे है, उनके पास हाथ में पिस्टल है। तो क्या क्या एचएस मैडली के टीम से तो जो कि तीनों फिनिश हो चुके हैं, और एचएस लूसीफर बचे शायद ये अपने आप को एग्जैक्ट मार के बाहर आ चुके हैं। तो डोंट वरी, अगर आते हैं तो फिर मिलेंगे इनके साथ। फिगोड़ा ओपी। तो यहाँ पे देखिए कुछ ज़्यादा ही खतरनाक फाइट चल रही है। बोट यहाँ पे नॉक है, 3 बंदे फिलहाल सामने आपको नॉक दिख रहे हैं। तो लेट्स सी गोइंग ऑन वीडियो। टीम नंबर 2 यहाँ पे फिलहाल सुरक्षित है, एक टीम वाइप कर चुकी है। और टीम नंबर 2 की बात कर रहे तो 4 किल के साथ आगे बढ़ रही है। तो एक टीम नुकसान के साथ 2 बंदे नॉक थे जो कि रिवाइव हो जाएंगे 1 बाय 1। जी हाँ, तो यहाँ पे 3 टीमें आ चुके हैं स्कूल अपार्टमेंट। ओहो, क्या ही नशा चल रहा है आजकल। पिप्पी बाइजन में 6x लगाकर मारना, कल भी मैच में देखा था जो कि INT अनुज यूज़ कर रहे थे। हो डेविल के द्वारा पट से चूतर शॉट, बट बहुत ही अच्छी कनेक्टिंग। प्रोफेसर टीम नंबर 3 भी एंटर कर चुकी है फाइट में। देखते हैं टीम नंबर 3 की क्या स्ट्रेटजी है। और CPR एक आरके और लोगों के ऊपर बहुत सारा फायरिंग आते हुए, बट ये अपनों यहीं पे होल्ड करना चाहेंगे। और देखते हैं क्या फाइट में इंगेज होंगे। और डेविल यहाँ पे वंस अगेन ही हैज़ नॉक्ड डाउन 1 प्लेयर। तेरी चुनरी क्या ओहो। CS रावण को डेविल ने नॉक किया था फिलहाल यहाँ पे, जो कि देखते हैं डेविल क्या ही अच्छा M24 चला रहे हैं, पटापट दिए जा रहे हैं। और ये देखिए फिर से डेविल का पटका, क्या ही पटका दे रहा है डेविल।